Go. बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 24 घंटा घांटब छेचब मारिदेव 24 घंटा राज्य को बेहाल कर वर्षा एसबू जिला को अलर्ट जारी पुणी राज्य को घांटब तुहा को तुहा वर्षा राज्य में आकाश मेघाच्छन्न रहा सहित लघुचाप बेहाल हो तेज जाना संपूर्ण अपडेट कौन रही पानीपाग को नहीं तेज ता पूर्व जदि आम चैनल नुआ ही वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब करूँ वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर साथी मानक भिडियो सेयार करनी तेज पुणी राज्य घांटब तुहा तुहा वर्षा राज्य में आकाश मेघाच्छन्न रहा सहित लघुचाप बेहाल हो प्रकाश पाऊे आसंता 13 उत्तर पश्चिम तथा एहार संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही जार प्रभाव में आसंता 17 तारिख पर्यंत राज्य में प्रबल वर्षा संभावना रही एपरिक 20 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रही कहुई ट्रपलाइन प्रभाव में राज्य में झड़ पवन सहित वर्षार संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विभाग निर्देशिका मनोरमा महांती स्पष्ट कर आसंता 24 घंटा 23 जिला को येलो अलर्ट जारी कर तेज से सब जिलागुड़िक मध्य मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति सोनपुर बौद्ध नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट और रायगड़ा प्रभृति जिला रही सेपटे आसंता 13 तारिख में उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि हो पारे संभाव्य लघुचाप प्रभाव में आज वर्षा आरंभ हो तेज 3 दिन जाए राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही दक्षिण ओडिशा प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशार अनेक स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा पवन हेबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित हल्का मध्यम धरण वर्षा संभावना रही घंटाप्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित यह जिले में वज्रपातर संभावना रही तेणु सतर्क सूचना जारी करिछि विभाग सेपटे पवन बेग अधिक जोगु समुद्र अशांत रहिबो तेणु ए समय समुद्र मध्य को न जावाक मत्स्यजीवी को बारण कर मनोरमा महांती कहते।